हाय प्यारे दोस्तों, ये छोटा सा व्लॉग है। ये मेरे डॉग का फूड है। दही और चावल मैंने उसके लिए प्रिपेयर किया है और सुबह में मैं नॉर्मल रोटी दे देता हूँ ब्रेकफास्ट के लिए। उसके बाद इसे देता हूँ। उसके बाद में एक दो कपड़ा है मेरा, टी शर्ट वगैरह, मैं उसको क्लीन कर लेता हूँ और क्लीनिंग के बाद किचन गार्डन से पालक कलेक्ट कर लेता हूँ खाने के लिए और उसके बाद फूड दे देता हूँ मछलियों का और वो बहुत खुश आ जाती हैं। माला देखो खा रही है कितने प्यार से। माला, लाली, जया, सुषमा सब खा रही है मिलके। देखो लड़ाई मत करो भाई। ये डोगा भाई साहब का ब्रेकफास्ट है, नॉर्मल रोटी, और उसके बाद फिर खाएंगे दोपहर में खाना। डोगा भाई साहब तो फटाफट खत्म कर देते हैं, लेकिन जेनी को खाने में थोड़ा बहुत समय लग जाता है और वो बहुत धीरे धीरे खाती है। शाम का वक्त मेकिंग टी और टेकिंग टी का आनंद।